बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फातिमा किचन में आपको वेलकम कहते हैं। तो आज हम बनाने जा रहे हैं फ्राई चने। फ्राई चने जो कि इसे कश्मीरी चने भी बोलते हैं, ये लाहौरी चनों से थोड़े मुख्तलिफ हैं। तो इसमें जाएंगे, मैंने आधा किलो चने लिए, उसको नमक लगा के थोड़े से नीम गर्म पानी में 4 से 5 घंटे के लिए रख दिया। फिर थोड़ा सा मीठा सोडा लगा के उबाल लिया। तो बेहतरीन गला भी हुआ है और खड़ा भी है, यानी हमें इसी तरह का ही चाहना चाहिए, ना कि ज़्यादा गला हो जो टूट जाए। ये पूरा गला हुआ है और अपनी जगह अपनी असल हालत में भी है, इसी तरह चाहिए। इसमें जो चीज़ें जाएंगी, खुश्क मेथी, गरम मसाला, मोटी कुटी हुई काली मिर्च, ये बारीक नहीं है, थोड़ी थोड़ी मोटी होगी, अदरक लहसुन का पेस्ट, ये इसमें आधा चम्मच ज़ीरा है, थोड़ी सी कलौंजी है और थोड़ी सी इसमें जाएगी अजवाइन, सुरख मिर्च, ज़ीरा, और मैंने सफ़ेद धनिया हमेशा से ही इसको भून के तो पीस लेती हूँ। हल्दी जाएगी, इसके साथ आलू भी जाएंगे, ये 3 से 4 आलू होते हैं, और नमक जाएगा। और सबसे बड़ी बात है इसमें सब्ज़ मिर्चें जो कि फ्राई की होती है, 5 से 6 मिर्ची जाएगी। बाकी आधा किलो के हिसाब से मैंने ऑयल डालेंगे हम। इसमें थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा जलता है, 1 कप के करीब यानी 1 पाव के करीब ऑयल जाएगा। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए, चूल्हा चलाते हैं। सबसे पहले फ्राई करेंगे, थोड़ा सा ऑयल गर्म हो जाए तो हम मिर्च फ्राई करेंगे। हमारा गर्म हो रहा है, इसमें डालेंगे मिर्ची। इसको फ्राई करनी है, यानी इसकी शक्ल बदलनी है, इसको फ्राई इतना करना है। इसके बाद इसको निकाल के फिर दोबारा दूसरे मसाले जो है ना उसका मसाला बनाएंगे। तो इसको फ्राई करने में कम से कम 5-4 मिनट लग जाएंगे। हमारी मिर्च फ्राई हो चुकी है, इसको हम बाहर निकालेंगे। एक अलग से प्लेट में रखेंगे। अदरक डालेंगे, इसमें ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा जाता है। सुरख मिर्च, हल्दी, मैंने आधा किलो चने लिए हैं, उसी हिसाब से मैंने ये चीज़ें ली हैं। ये थोड़ी सी कलौंजी है और थोड़ी सी अजवाइन है और हाफ चम्मच इसका ज़ीरे का, जो कि मैंने पहले से तवे पे भुना हुआ है। खुश्क धनिया और ज़ीरा, काली मिर्च, खुश्क मेथी हम सब बाद में डालेंगे। और साथ जाएंगे आलू, 2 से 3 इसके साथ आलू जाते हैं, जो कि आप उबाल लें। नमक हस्बे ज़रूरत, थोड़ा सा मसाला इसका तेज़ होता है। चूल्हा दोबारा ऑन करते हैं। इसको भूनेंगे, साथ ही जाएगी थोड़ी सी कसूरी मेथी, आप हाथ से मसल लें, और हल्का सा पानी, हल्का सा यानी 1 से 1.5 चम्मच। गरम मसाला आखिर में डालेंगे। तब तक ये मसाले भूनते 3 से 4 मिनट लगते हैं मसाले भूनने में। मसाला हमारा तैयार है, 3 से 4 मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। बस अब डालेंगे चने। चने मैंने आधा किलो के करीब लिए हैं, आधा किलो ले लें, पाव ले लें। इसको 10 मिनट के लिए छोड़ेंगे। मिर्ची ज़्यादा या कम कर सकते हैं, अगर आप कम खाते हैं तो कम डालें, अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डालें। चने हमारे आगे अपनी जिस पे हम लाना चाहते थे, यानी सारा इसका जो पानी था ख़त्म हो चुका है, बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। मैंने पहले भी बताया कि मैंने चने आधा किलो लिए हैं, जो कि छोटे चने हैं, बड़े चने नहीं हैं। रात भर भिगोए, 5 से 6 घंटे भिगोए नीम गर्म पानी में, और हाफ चम्मच इसमें नमक डाल दें, तो ये बहुत अच्छे उबल जाते हैं
और जब उबालें तब भी पानी गर्म ही होना चाहिए, ठंडे पानी में ना डालें वरना ये जल्दी उबलते नहीं हैं। 2 से 3 आलू ले लें, उनको अलहदा से उबाल लें। 2 चुटकी चनों में आप अगर मीठा सोडा डालेंगे तो ज़बरदस्त किस्म के गल भी जाते हैं और टूटते भी नहीं हैं। तो मैंने हर मसाला 1-1 चम्मच लिया, यानी अदरक लहसुन का पेस्ट, 1-1 चम्मच ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा, खुश्क धनिया, मेथी, काली मिर्च, सुरख मिर्च, हल्दी, नमक, ख़ास तौर पे इसमें गया थोड़ी सी अजवाइन और कलौंजी और खुश्क ज़ीरा, साबुत ज़ीरा। अब जाएगा इसमें गरम मसाला जो कि मैंने एक चम्मच लिया, और जाएगा सब्ज़ मिर्च और धनिया। वो जो मिर्च हमने फ्राई की हुई थी वो भी इसी के साथ अब जाएंगे। आप चाहें तो मिर्ची कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप थोड़ा कम खाते हैं मिर्ची तो फिर इसी हिसाब से आधा किलो में इसी हिसाब से ही डालना है आपने। ज़्यादा अपने हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से। नमक का ज़रूर आगे पीछे हो जाता है कि आप ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डाल लें, कम खाते हैं तो कम डालें। चने हमारे तैयार हैं। अब इसको डिश आउट करते हैं। इसको यहाँ के लोग जो जिस इलाके में हम रह रहे हैं, ये सलाद के साथ, दही के रायते के साथ, अचार के साथ इस्तेमाल किया जाता है और पराठा या नान इस्तेमाल किया जाता है। इसको देखो, डिश हमारी तैयार है। इसके साथ जाएगा दही। दही में आप उसको चटनी धनिया पुदीने की डाल सकते हैं, लेकिन मैंने सादा रखा है। अचार जाएगा साथ, सलाद है इसके साथ, प्याज है, टमाटर है, सब्ज़ मिर्च है, बंद गोभी है, धनिया डाल लें। और ये जो उबले हुए आलू है, फ्राई की हुई मिर्च है, फ्राई किए हुए चने हैं, नान के साथ खाइए, बहुत मज़ा आएगा। एक अलहदा से डिश है, तो बनाइएगा और बताइएगा कि कैसी बनी। तो लाइक भी कीजिएगा। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।